بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور, میں ہوں شیف رضوان, آپ دیکھ رہے ہیں بابا فوڈ آر آر سی. آپ لوگ جس طریقے سے میرے چینل کو سپورٹ کر رہے ہیں, جس طریقے سے میری ریسپیوں کو مجھے فالو کر رہے ہیں, انشاءاللہ اسی طریقے سے اگر آپ لوگوں کی سپورٹ رہی اور ساتھ رہا تو انشاءاللہ بیڑے پار ہو جان کے بابے دے. تسی ٹینشن نہ لو, بے روزگاری کے خاتمے کے لیے جو قدم ہم نے اٹھایا ہوا ہے آپ لوگ دعا کیا کریں, اس میں ہم کافی حد تک کامیاب بھی ہو چکے ہیں اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے اور سپورٹ سے مزید بھی کامیاب ہوں گے. آج کی جو ریسپی ہے بہت زیادہ ریکویسٹ تھی اس کی کہ جو ہے چکن چھولے بنانے کی ترکیب بتائیں, چکن چھولے کس طریقے سے تیار ہوتے ہیں, لاہوری چکن چھولے, وہ میں مکمل طریقے سے اوریجنل ریسپی آپ لوگوں سے شیئر کرنے لگا ہوں. آدھا کلو کی ریسپی ہے ویور یہ. اب میری بات کو توجہ سے سنا کریں. رات کو میں نے آدھا کلو چنے لیے باریک والے, یہ دیکھیں موٹے والے جو بنائیں گے وہ چکن چھولے آپ کے اچھے نہیں بنیں گے. آدھا کلو میں نے یہ چنے لیے اور ان کو میں نے رات کو دھو لیا اچھے طریقے سے. پہلے میں نے ان کو اچھے طریقے سے واش کیا, دھو لیا, دھونے کے بعد میں نے اس کے اندر پانی ڈالا اور ہاف ٹیبل سپون میٹھا سوڈا وہ ڈال کے میں نے اس کو بھگو دیا. اتنے پانی میں نا ایک کلو پانی میں میں نے ڈال کے اس کو بھگو دیا آدھا کلو چنوں کو. اب آپ لوگ کرتے کیا ہیں, جہاں سے ٹیسٹ میں فرق آتا ہے, آپ لوگوں کو اوریجنل گال کوئی داستان نہیں. اب آپ صبح میری مائیں بہنیں بھائی جو بھی لوگ ہیں وہ اس کو اٹھا کے دھو دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی انہوں تو دے ہو یا ہوتے ہوتے چاگ آگے یہ آگے. بھائی ایسے نہیں ہوتا, اس کو دھونا نہیں ہے آپ نے. یہ دیکھیں اس کو ڈائریکٹ میں آپ کو بتاؤں, فلیم کو آن کرنے لگا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ پین اس کے ساتھ کا اس پہ چڑھا دیا, چنے اس کے اندر ڈائریکٹ ڈال دیے. ہن میں نے نہیں دھوئے, جڑے دھونے سن میں دھو لے, بس اس کے اندر ڈال دیا. یہ نہیں ہوگا, تھوڑا سا پانی اس کے اندر اور ڈال دیں, ہاف کلو جتنا تقریباً. اس کو میں بوائل ہونے کے لیے رکھ رہا ہوں اور اس کے اندر یہ ٹی اسپون ہے, 1 ٹی اسپون نمک کا شامل کر دیں اور یہ تیز پات ہیں 2 عدد یہ شامل کر دیں. بس ہو رہے تھے کچھ نہیں جائے گا, اس کو بوائل ہونے کے لیے میں رکھ رہا ہوں. پریشر کوکر میں اگر آپ رکھیں گے تو 6 سے 7 منٹ لگیں گے, بس یہ بوائل ہو جائیں گے جتنے ہمیں چاہیے. یہاں پہ کتنا ٹائم لگے گا میں آپ کو بتاؤں گا. اس کے ساتھ کا آپ ایک پین اور لے لیں, ایک عدد یہ ایک آلو ہے میرے پاس 100 گرام یا 150 گرام کا, ایک اس سائز کا. اس کو 3 ٹکڑوں میں ایسے کاٹ لیں, اس کے اندر پانی ڈال دیں. اس کو میں نے بوائل کرنا ہے آلو کو بھی. یہ نمک لے لیں, یہ ٹی اسپون ہے, 1 ٹی اسپون اس کے اندر شامل کر دیں. 3 ٹی اسپونوں میں ڈال رہا ہوں میں, دھیان سے رکھنا, فلیم کو آن کر دیں. یہ لیں, یہ بھی بوائل ہو رہا ہے, آلو بھی بوائل ہو رہا ہے, چنے بھی بوائل ہو رہے ہیں. یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے میں نے الگ بوائل کیا آلو, نہیں تو میں چنوں میں ڈال کے بوائل کر دیتا ہوں. دھو کے اچھے طریقے سے چنوں میں دب دیتا, اتنے ہی بوائل ہو گئے. جڑے بھائی کاروبار کر رہے ہیں میری گل نو سمجھ رہے ہون گے یہ, لیکن جو میری مائیں بہنیں بیٹیاں گھر میں بناتی ہیں وہ کہتی ہیں نہیں جی چنوں دے وچ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, ان کے لیے میں نے الگ بتا دیا. اگر کوئی کاروباری حضرات سن رہے ہیں تو وہ آلو چنوں کے اندر ہی ڈال دیں, اکٹھے ہی بوائل ہو جائیں گے. یہ دونوں بوائل ہو جائیں پھر میں آپ سے ملتا ہوں. یہ نہیں ویور, یہ بوائل ہو گئے ہیں, تقریباً 10 سے 11 منٹ لگے ہیں مجھے. میں نے کوکر میں پریشر کوکر میں ان کو بوائل نہیں کیا. اب اس کا میں پانی ڈرین کر لوں گا اس طریقے سے, لیکن ویسٹ نہیں کروں گا, اس کا پانی مجھے چاہیے. میں اس میں پانی چنے الگ سے کر لوں گا, پانی الگ کر لوں گا, اور یہ جو آلو ہیں ان کو میں چھیل لوں گا. آلو بھی چھیل لوں, چنے کا پانی الگ کر لوں, چنے الگ کر لوں, پھر میں آپ سے ملتا ہوں. یہ لیں ویور, یہ آلو میں نے چھیل لیے, اس کو اس میں ڈال دیں. ایک جو آلو میں نے بتایا تھا آپ کو, یہ جو تیز پات شامل کیے تھے ان کو ریموو کر دیں اس ٹائم پہ آ کے. یہ چنے لے لیں تھوڑے سے, ان کو ان کے آلو کے ساتھ ایسے ڈال دیں. یہ بس ان کا جو ہے نا, یہ جو چنے ہیں اور یہ جو آلو ہے, آلو کے وزن کے ہی میں نے چنے لیے اور ان کی میں پیسٹ تیار کر لوں گا. ہلکا سا پانی ڈال کے گرائنڈر میں اس کی میں پیسٹ بنا کے الگ سے رکھ لوں گا. یہ یہاں پہ رکھنے لگا ہوں, اس کی پیسٹ بناؤں گا میں. اور یہ پین کو اس کو چولہے کو آن کر لیں, اس کے ساتھ کا ایک پین چڑھا دیں اوپر, فلیم کو ہائی رکھیں. یہ میرے پاس 125 گرام گھی ہے, یہ شامل کر لیں. گھی میں بنائیں گے تو ٹیسٹی بنیں گے چنے. میں نے آپ کو کئی دفعہ پہلے بھی سمجھایا کہ جو گھی میں سالن تیار ہوتے ہیں وہ ٹیسٹی تیار ہوتے ہیں.
और जो कारोबार करना चाहते हैं मेरे भाई बहने जो चिकट छोले की रेसिपी पूछ रहे थे, ये उनके नाम है मेरे भाइयों। ये लो, ये घी जब तक गर्म होता है, ये देखें जी, ये मुसर्रत लाहौर से हैं, मोहम्मद अमीन कराची से हैं और अपना कारोबार कर रहे हैं वो बर्गर का। सैयद अली रजा सियालकोट से हैं, टेस्ट एंड टच के फास्ट फूड के नाम से काम कर रहे हैं। सैयद अली रिहान कराची से हैं, ज़ारा रावलपिंडी से हैं। हाफिज़ मोहम्मद नदीम, मिसिस गुल नाज नदीम शादरा लाहौर से हैं। आप सबको मैं अप्रिशिएट करता हूँ, मेरा सलाम पहुँचे, आपकी सपोर्ट का शुक्रिया। आप अल्लाह ताला आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए। ये जो है ना, मेरा घी गर्म हो जाए फिर मैं आपसे मिलता हूँ। ये ले व्यूअर, ये मेरे पास बड़े साइज का एक प्याज था, मैंने थोड़ा सा पानी डाल के उसका पेस्ट तैयार कर लिया ग्राइंडर में। ये इस शक्ल में आ गया, घी गर्म हो चुका है, इसमें शामिल कर दो। प्याज मेरी जो है ना, ये जो मैंने ग्राइंड की थी, ये हल्की सी ब्राउन होनी शुरू हो जाए, 2 से 3 मिनट लगेंगे इसे, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। ये ले व्यूअर, ये हल्की हल्की जो प्याज मेरी ब्राउन होनी शुरू हो गई है। मैंने हर चीज़ जो डालते हैं मैं उसके अच्छे तरीके से भुनाई करनी है, पानी को खुश करना है। ये 3 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट इस टाइम पे ये शामिल कर दें। जिस चीज़ की भी आपने अच्छे तरीके से भुनाई करेंगे, यूँ समझें कि आप परफेक्ट जा रहे हैं। ये हर चीज़ को मैं डालता रहूँगा, 2 से 3 मिनट में भुनाई करता रहूँगा ताकि वो अच्छे तरीके से बबल बनने शुरू हो जाए और उनका जो पानी है वो खुश्क हो जाए। ये 2 से 3 मिनट के बाद फिर मैं आपसे मिलता हूँ। ये ले व्यूअर, ये 2 अदद मेरे पास टमाटर थे मीडियम साइज के और 4 अदद सब्ज मिर्चें थी, मैंने उनको मिक्स करके ग्राइंड कर लिया, इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लिया। ये शामिल कर दें और इसके साथ अब क्या शामिल करना है आपने, ये मेरे पास ये देखें खड़े मसाले हैं, 3 अदद छोटी इलायची ये शामिल कर दें, 5 से 6 अदद काली मिर्च साबित, ये थोड़ी सी जो है ना दालचीनी, ये देखें ये टुकड़े 2-3 हैं, ये शामिल कर दें और इसको फिर अच्छे तरीके से भुनाई कर लें। ये ले व्यूअर, ये टीस्पून मैं बता रहा हूँ क्योंकि 1/2 kg चने की रेसिपी है, आप बता दें इस हिसाब से कम ज्यादा, इसी हिसाब से आप अगर 1 किलो के बना रहे हैं तो इसको डबल कर सकते हैं। ये टीस्पून है, ये पिसी हुई मिर्च, रेड चिल्ली पिसी हुई 1 टीस्पून, ये शामिल कर दें इस टाइम पे आके, 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्च ये शामिल कर दें, ये देखें 1/2 टीस्पून हल्दी ये शामिल कर दें, इतनी सी जाएगी बस। ये 1 टेबल स्पून खुश्क धनिया कुटा हुआ ये शामिल कर दें, ये 1 टीस्पून जीरा पाउडर ये शामिल कर दें, पाउडर फार्म में जानी है चीज़ें इसमें, ये 1 टीस्पून सौंफ का पाउडर पीसी हुई सौंफ, ये लाजमी बहुत अच्छा फ्लेवर बहुत अच्छी खुशबू लेके आएगी, अच्छे तरीके से मिक्स कर दें। इस टाइम पे आके ये मेरे पास टीस्पून है, 1 टीस्पून नमक या अपनी ज़रूरत के हिसाब से, ये टीस्पून 1 टीस्पून, अगर मैं बाद में चेक करूंगा कम या ज़्यादा नमक का आप ध्यान किया करें। इसको थोड़ा सा मैं ऐसे भुनाई कर लूँ फिर मैं आपको मिलता हूँ मेरे भाइयों। ये ले व्यूअर, ये देखो मेरी भुनाई कंप्लीट हो चुकी है मिसालों की। अब इस टाइम पे आके ये जो मैंने पेस्ट तैयार किया था ये देखें, ये इस तरह का होना चाहिए। अब कुछ लोग कहते हैं जी ऐसी लाल दाल पा दिए वेज मसूर की दाल, कोई कुछ कहता है कोई कोई, भाई वो महंगी चीज़ें हैं, ये इस तरीके से तैयार नहीं होते। आलू और थोड़े से चने, चिकट छोलों की ओरिजिनल रेसिपी मेरी तरफ देख के अगर आप इस तरीके से फॉलो करेंगे तो ओरिजिनल बनेंगे। ये इसके अंदर डाल दें, ये देखें देखें पूरी लई टाइप बनी हुई है,
ये देखें इसके अंदर अच्छे तरीके से साफ करके मैं डाल लूँ और इसको बुनाई अच्छे तरीके से करनी है इसमें। ये देखें इस तरीके से मैं अच्छे तरीके से इसकी बुनाई कर लूँ, जाग को साफ कर लूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। ये ले व्यूअर इस टाइम पे आके ये नीचे ना लगे थोड़ा सा पानी शामिल कर दें। ये देखें थोड़ा सा पानी शामिल कर दें, फ्लेम को थोड़ा सा मैं कम लो करने लगा हूँ। ये देखें क्योंकि आलू और दाल है इसको अच्छे तरीके से इसके अंदर मैंने भूनना है, अच्छे तरीके से भुनाई करनी है इसकी, फिर ये टेस्टी बनेगी। ये ले व्यूअर ब्लैक नमक, काला नमक हाफ टी स्पून से भी थोड़ा है काला नमक इस टाइम पे शामिल कर दें इसके अंदर। ये सैफिक एसिड या टार्टरी हाफ टी स्पून ये शामिल कर दें इस टाइम पे, ये इसको इसकी लाइफ टाइम बढ़ाएगी, टार्टरी इसको खराब नहीं होने देगी। तो बच्चों तो मेरी बात समझ लिया करें, इस टाइम पे आके ये जो चने थे ये इसके अंदर शामिल कर दें। ये जो चने का पानी मैंने रखा था वो ये ऐप है, ये मैंने वेस्ट नहीं किया, ये इसमें इस्तेमाल होगा, लेकिन कब होगा ये मैं आपको बताऊंगा। चनों को अच्छे तरीके से ऐसे मिक्स कर लें और इसकी भुनाई कर लें 3 से 4 मिनट, फिर मैं आपसे मिलता हूं। ये ले व्यूअर इस टाइम पे आके ये जो पानी था चने बॉईल किए थे उसमें से पानी बचा हुआ था ये इसके अंदर शामिल कर दें, ऐसे इसके अंदर शामिल कर दें और इसको फिर 5 से 6 मिनट हल्की आंच पे पकने दें, फिर मैं आपको बताऊंगा क्या चीज निकल के तैयार होती है और किस तरीके से बनती है। ये ले मेरे भाइयों ये कंडीशन आ गई इसकी, देखें थिकनेस इसकी देख लें, थिकनेस आप जितनी रखना चाहते हैं वो आपकी मर्जी है। अभी ये फाइनल नहीं हुए, कभी आपको फाइनल हो गए, फ्लेम को लो कर दें, इंतहाई लो कर दें। जब मैंने आपको कहा कोई भी वाइट चीज शामिल करेंगे, दही है मेरे पास 100 ग्राम, ये इसके अंदर इस टाइम पे फ्लेम को लो करके इसके अंदर शामिल कर दें, ऐसे इसको कम फ्लेम पे लो फ्लेम पे 1 से 2 मिनट पकने दें, जब तक ये फ्लेम इस चूल्हे को ऑन कर लें। ये मेरे पास देखें घी है, ये पैन है, इसके ऊपर चढ़ा दें, ये इसकी तरी तैयार करने लगा हूं मैं, जब तक ये पक रहे हैं इधर इसकी मैं तरी तैयार करने लगा हूं। मेरी गल्लां नूं तवज्जो नाल सुन लिया करो, पहले मैंने आपको हलवा पूरी के साथ जो चने इस्तेमाल होते हैं उसकी रेसिपी दी हुई है, और जो चावलों के साथ चने इस्तेमाल होते हैं उसकी रेसिपी भी दी हुई है, जो उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आ रहा है, ऊपर आई बटन में भी आ रहा है, वो भी आप देख लीजिएगा। ये चिकन छोलों की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, दही डाल के बहुत सी स्लो आँच पे इसको पकने दिया, इसकी आँच मैंने मीडियम करके इधर से मैंने ये घी चढ़ा दिया। आपने देखा होगा जब आप मार्केट से लेने जाते हैं तो वो आपको अलग से एक तरी देते हैं डाल के ऊपर, वो तैयार करने लगा भाई मैं। ये देखें इसको ऐसा ऐसा पकने दें इस शक्ल में आके, ये पक रहा है ऐसा ऐसा, घी हमारा गर्म हो रहा है। ये नहीं व्यूअर ये देखें ये थिकनेस इसकी देख लें, चेक कर लें इस टाइम पे आके, ये मेरे पास गरम मसाला है 1 टेबल स्पून ये शामिल कर दें, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर शामिल कर दें इस टाइम पे आके। कुछ लोग जो है ना आमचूर भी शामिल करते हैं, अगर आप चाहें कि आपको आमचूर का टेस्ट अच्छा लगता है तो आप व्हाइट वाला आमचूर शामिल करें, ब्लैक वाला ना करें। अगर गरम मसाला काली मिर्च आमचूर पहले शामिल करेंगे तो ये ब्लैक की तरफ चले जाएंगे, ब्लैक वाले जो चने हैं वो और रेसिपी है, वो ये वाली काली मिर्चों में बना, हाँ जी वो अलग से एक रेसिपी है मेरे भाई। ये इस तरह हो गया, इस टाइम पे आके ये देखें मेरे पास मिर्चें हैं 6 से 4 मिर्चें थी, मैंने उनको 8 टुकड़े कर लिए, इसके अंदर ये शामिल कर दें। ये घी मेरा गर्म हो गया, फ्लेम को स्लो कर दें। ये मेरे पास कश्मीरी मिर्च है, देगी मिर्च, ये कलर के लिए होती है, ये इसके अंदर डाल दें। आप कहेंगे भाई कोई चीज तैयार हुई है, ये इसके अंदर डाल दिया, इसको थोड़ा सा ऐसे पकने दें, ये कलर के लिए होती है, इसको ऐसे पका लें, देखें ये घी में डाल के इसका कलर कैसे आ गया। जड़ी उत्ते तुम ग्रेवी पा के देते हैं ना, ऑयल अलग से डाल के देते हैं, वो तैयार हुआ ये। आप कहेंगे कोई चीज बनी है, बिल्कुल घी का कच्चा पान खत्म हो गया और ये मिर्चें जो डाली हैं ये इनका टेस्ट नहीं होता, ये कलर के लिए होती हैं जस्ट, वैसे ये रेड होती हैं घी में डालने के बाद, इनका कलर देख लें। फ्लेम को बंद कर दें फौरन, ये ऐसा ऐसा चल रहा है, ये देखें अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसके ऊपर डाल दें, थोड़े से ये चने उठाएं, ये देखें ये देखें ये चीज़, ये कंडीशन हमारे चने की जो है ना
ये देखें, ये लुक वाइज आप कहेंगे भाई मैंने कोई चीज तैयार की है, मैं ऐसे नहीं आपको बताता। अब उनके पास जो चिकट छोले तैयार करते हैं मार्केट में, उनके पास होता क्या है, वो ये तरी अलग से पड़ी हुई होती है और ये चने अलग से होते हैं, वो चने डालते हैं फिर थोड़ी सी तरी ला के तुहानू दे दें, तुसी मुतमिन हो जाते हो। ये इस तरीके से बनेंगे, कंप्लीट आपको बता दिया। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ये धनिया है, मैं आपको इसको डिश आउट करके दिखाता हूँ, ये सेटअप थोड़ा सा क्लोज कर लूँ, हटा लूँ, फिर आपको इनके फाइनल लुक दिखाता हूँ, इनके रेट की तरफ आते हैं। ये ना व्यूअर, इस टाइम पे आके इसको मैं आपको डिश आउट करके दिखाने लगा हूँ। ये देखें, इसकी थिकनेस चेक कर लें, इसकी क्वालिटी चेक कर लें, ये चिकट छोले इस तरीके से तैयार होंगे। ये देखें, ये इस तरीके से बिल्कुल तली अलग से भी बना सकते हैं, तली अलग से भी बना सकते हैं आप। ये इसको यहाँ पे इस टाइम पे आके इसकी गार्निश कर लें। और ये जो मार्केट में मिलते हैं, ये 100 रुपए के कितने मिलते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। ये 100 रुपए के जो है ना, ये 100 रुपए के मिलते हैं इसके साथ के। ये देखें, ये इस तरह, ये दोनों चीज़ें मैंने आपको दोनों तरीके से समझा दी। तरी को जो है ना आप अपने हिसाब से सेट कर लिया करें, अगर इससे डबल प्लेट में आएंगे तो वो 200 के देते हैं हमारे इलाके में। आप रेट भी अपने इलाके के हिसाब से सेट कर लिया करें और ख़ुद देख लिया करें। अब ये मैंने इसकी मुकम्मल रेसिपी, मुकम्मल तरीका, तरी बनाने का तरीका आपके साथ शेयर कर दिया। आप न्यू रेसिपियों के साथ में, मजीद न्यू रेसिपियाँ रमज़ान शरीफ को लेकर के या जो आपकी डिमांड है, रिक्वेस्ट है, उनको मैं ज़रूर पूरी करूँगा। तुसी की करना है, बाबे के चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, उन्होंने लाइक कर देना है, फेसबुक पर पेज है, ताकि किसी बेरोज़गार अफराद तक मेरा पैगाम पहुँच सके। मुझे दुआ में याद रखिएगा, शेफ़ रामिश को दुआ में याद रखिएगा। आपकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।